सब्सक्राइब करें टेक्निकल स्टार खलंदरा यूट्यूब चैनल ऑल इलेक्ट्रिकल सॉल्यूशंस। हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू माय टेक्निकल स्टार खलंदरा यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं। दोस्तों, मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में फेसबुक पेज इंस्टाग्राम का लिंक दिया हूँ, जाके उधर मुझे फॉलो होकर सपोर्ट कर सकते हैं। दोस्तों, ऐसे ही लेटेस्ट फोटोज हो, वीडियोस हो, नए नए इसके बिजनेस पर्पस के लिए मैंने अपलोड करा। तो दोस्तों, नया जानकारी मिल सकती है दोस्तों आपको। दोस्तों, अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब किया, अगर नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब करें। दोस्तों यही देखिए दोस्तों, अल्मोनाड पीवीटी लिमिटेड है दोस्तों। ये दोस्तों ये पंखा वाला फ़ैन है दोस्तों। ये टेबल फैन जैसा छोटा वाला नहीं, बड़ा फैन है दोस्तों। ये बड़े बड़े थिएटर्स में, बड़े बड़े फैक्ट्रीज में इसको हमें यूज़ करते हैं थोड़ा हवा खाने के लिए। देखिए दोस्तों, गर्मी ज़्यादा लगती है इस टाइम को, ये ज़्यादा लगे तो कम से कम आपको एक 10 मीटर 15 मीटर तक ये इसकी हवा आती है। अचानक ये इसमें एक प्रॉब्लम आया है दोस्तों। ये घूमते इस टाइम में एक आधा घंटे के बाद लाइट से वाइब्रेशन का एक साउंड आता है दोस्तों, गुर्र गुर्र कैसा का। वो साउंड है नहीं कि इसमें आ रहा है, वो क्या कंप्लेंट है करने मैं आपको दिखा रहा हूँ। देखिए दोस्तों, देखिए दोस्तों, मैंने मोटर ऑन कर दिया हूँ। देखिए दोस्तों, ये वाइब्रेशन का साउंड आ रहा है बेरिंग का। इसमें ये कंप्लेंट है। ऑटोमेटिक से आधा घंटे के बाद है कि साउंड ज़्यादा आने लगता है, ये लोड पड़ने से, ब्लेड फिट करने से। अब इसमें नहीं दिख रहा है। अब इसमें एक ही जो कंप्लेंट है दोस्तों, इसमें बेरिंग्स का प्रॉब्लम है दोस्तों। वो उसको बेरिंग को हमें किस तरह चेंज करते हैं, कैसे चेंज करते हैं, मैंने स्टेप बाय स्टेप आपको सिखा देने की कोशिश करता हूँ दोस्तों। ये वीडियो लास्ट टाइम तक जरूर देखिए, आपको पूरा समझ में आ जाएगा दोस्तों। चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। देखिए दोस्तों, सबसे पहले हमें इस 4 बोल्ट को हमें खोल लेना है दोस्तों। देखिए दोस्तों, पहले ये सबसे 4 स्क्रू रहते हैं, मैंने 4 स्क्रू खोल लिया हूँ। ये ओपन करना है दोस्तों। देखिए दोस्तों, मैंने उसका पीछे का कवर ओपन कर चुका हूँ। नेक्स्ट हमें उसका गियर बॉक्स का स्क्रू ओपन कर लेना है। दोस्तों, ये गियर बॉक्स का कप खोलने के बाद इस तरह ये हैंग पकड़ना है। एक सॉफ्ट है, एक स्क्रू रहता है दोस्तों, ये स्क्रू को खोल लेना है। देखिए दोस्तों, मैं खोल लेता हूँ। देखिए, इस तरह खोलने के बाद ये स्क्रू निकलता है दोस्तों। ये वाजरा हमें जतन से रख लेना है। देखिए, इसके बाद है कि ये है कि ये लॉक आता है दोस्तों, ये लॉक खोल लेना है। इसके बाद एक कप को आराम से ये आ जाता है। देखिए दोस्तों, इसी तरह ओपन होता है। उसके बाद है कि ये बेरिंग को हमें चेंज करना है दोस्तों। दोस्तों, ये इस तरह कप ओपन होने के बाद हमें कि इसको ये सॉफ्ट को नीचे मारना है दोस्तों। देखिए दोस्तों, इस तरह मारने से ये रोटर निकल जाता है। देखिए दोस्तों, अब ये बेरिंग का हमें नया बेरिंग डालना है दोस्तों। देखिए दोस्तों, ये सॉफ्ट शेक है। ये शेक होने से, ये शेक ऐसा इस तरह एडजस्टमेंट करने से शेक मालूम होता है जब हम ये बेरिंग ख़राब है दोस्तों। अब इसको हमें रिमूव करके नया डालना है दोस्तों। चलिए दोस्तों, इसको हम नया डाल लेते हैं।
देखिए दोस्तों, मैंने ये ऊपर वाला बेरिंग को फिट कर चुका हूँ। अब है कि इसमें ये रोटर बैठ रहा है दोस्तों। चलिए दोस्तों, ये रोटर इसमें फिट कर देते हैं। दोस्तों ये इस तरह बिठा लेना है दोस्तों, इस तरह बढ़िया था दोस्तों। इसमें बिठा लेने के बाद थोड़ी सी इस तरह ये चोट मार लेना है दोस्तों। देखिए दोस्तों, मैंने इस रोटर को फिट कर चुका हूँ। अब है इसके ऊपर एक कप आता है दोस्तों, कप फिट कर लेना है। देखिए दोस्तों, ये कनेक्ट इस तरह ये बैठता है दोस्तों। ये वगैरह है इसके ऊपर को निकाल लेना है दोस्तों। ऊपर निकालना तो इसमें है कि ये एक गियर बॉक्स का जैसे एक ये आता है दोस्तों, ला कर वो हमें फिट कर लेना है दोस्तों। ये बिठा लेने से टाइम पहन के ये नीचे वाला का एक शेड जैसा आता है दोस्तों, राडो, वो एक सेंटर में ये होल है ना दोस्तों, सेंटर में ऐसा हमें क्या हथौड़ी लेके मार लेना है दोस्तों। चलिए दोस्तों, मैं मार के दिखाता हूँ दोस्तों। नेक्स्ट है कि ये गियर व्हील ये साफ्ट में हमें फिट कर लेना है दोस्तों, इस तरह। देखिए दोस्तों, इस तरह बढ़ा था। उसके ऊपर एक सॉफ्ट एक स्क्रू बिठा है तो वो उसको उनको पकड़ देता है दोस्तों। जब है कि ये व्हील गियर बॉक्स काम करे तो ये उधर की उधर रोटेशन घूमता है दोस्तों। देखिए दोस्तों, ये सॉफ्ट इसमें ये स्क्रू इसमें बढ़िया था दोस्तों। किसी तरह खोले उसी तरह ये फिट कर देना है दोस्तों। नेक्स्ट है ये लाकर है दोस्तों, गियर बॉक्स रोटेशन घूमने के लिए, स्प्रिंग एक्शन घूमने के लिए ये हैंड की इसमें ये फिट कर देना है दोस्तों। ये इसी तरह ये बढ़िया था दोस्तों। देखिए दोस्तों, ये फिट कर लेने के बाद मैंने कनेक्शन कर दिया है इसकी हैंड की। हमें पूरे शटडाउन को ये हमें फिट कर लेना है दोस्तों। देखिए दोस्तों, इस तरह ये चल जाता है, बढ़िया है। देखिए दोस्तों, मैंने चारों बोल्ट पे फिट कर चुका हूँ। उसके स्पानर से अच्छे से खस देना है दोस्तों, वो भी मैं खस देता हूँ दोस्तों। देखिए दोस्तों, पूरा मैंने खस चुका हूँ बोल्ट को। अब उसके बाद यानी कि इसका ये गियर बॉक्स का कवर को हमें फिट कर लेना है दोस्तों। चलिए दोस्तों, गियर बॉक्स कवर किस तरह है उसी तरह हम फिट कर देते हैं। देखिए दोस्तों, ये इसी तरह ये फिट होता है। उसके बाद हमें एक कैपेसिटर को कनेक्शन कर देना है दोस्तों। कैपेसिटर कनेक्शन बोले तो एक ग्रीन को, एक को ब्लैक को आएगा दोस्तों। हमें रखना है रेड को, ब्लैक को रखना है दोस्तों। देखिए दोस्तों, मैंने कैपेसिटर कनेक्शन भी कर दिया हूँ। इसके गियर बॉक्स के कनेक्शन, गियर बॉक्स के स्क्रू में मैंने फिट कर चुका हूँ। चलिए दोस्तों, अब इसको चेक करते हैं पिछले जैसा साउंड आता है या नया जैसा साउंड नहीं आ रहा है, उसको कैसा हमें काम करे, उसका रिएक्शन किस तरह होता है, मैं आप चेक करने के बाद आपको बता देता हूँ दोस्तों। चलिए दोस्तों, एक बार चेक कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, मैंने सीरियस लैम्प बोर्ड में रखा हूँ, उसको चेक करते हैं। देखिए दोस्तों, एक रेड को एक ब्लैक रखना है। देखिए दोस्तों, सीरियस बोर्ड में जी दोस्तों, देखिए दोस्तों, ये सीरियस बोर्ड में छन की है घूम रहा है। अब इसको हमें डायरेक्ट रख कर चेक करके दिखा देते हैं दोस्तों, साउंड किस तरह आता है या कैसे आता है मैं आपको दिखा देता हूँ। बनी रहिए दोस्तों लास्ट एंड तक। इसी तरह से बेरिंग्स आप भी पहचान लेना दोस्तों, किस तरह एक्सचेंज करते हैं, किस तरह हमें आराम से हमें फिट कर सकते हैं। स्टेप बाय स्टेप मैंने आपको दिखा दिया हूँ दोस्तों। चलिए दोस्तों, अब मैं इसमें फेस में रखो एक बार दिखा देता हूँ दोस्तों। देखिए दोस्तों, मैंने अपने फेस में रख कर दिखा देता हूँ। देखिए दोस्तों, सीरियस बोर्ड में रखता हूँ मैंने। देखिए दोस्तों, किस तरह स्पीड घूम रहा है। देखिए दोस्तों, स्मूथ आवाज़ आ रहा है दोस्तों। इसी तरह आप आराम से काम कर सकते हैं दोस्तों। आई होप दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब जरूर करना है दोस्तों, ताकि हर आने वाले यूजफुल वीडियो आप तक पहुंच सके दोस्तों। आपको चक्कर दिखाता हूँ। देखिए दोस्तों, इसमें एक बार रखता हूँ। देखिए दोस्तों, किस तरह काम करता है, आराम से बहुत स्मूथ से काम चल रहा है दोस्तों।
देखिए दोस्तों, देखिए ना दोस्तों, समझे ना दोस्तों, इसको कैसा फिट करते हैं, कैसा रिमूव करके कैसा नया पार्ट्स डालते हैं, स्टेप बाय स्टेप जानकारी मिले रहे हमें दोस्तों। आपको ये वीडियो पसंद है तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब जरूर करें दोस्तों। मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में फेसबुक पेज, इंस्टाग्राम का लिंक दिया हूँ, जाके उधर मुझे फॉलो कर सकते हैं दोस्तों। चलिए दोस्तों, नेक्स्ट वीडियो मिलता है। खुदा हाफिज़।